Alright guys, welcome to the internet. Today we are going to discuss how to score 95% in boards for the commerce stream. If any science students are watching or even if class 10 students are watching, this video will come in handy because it contains some very general and crucial tips for you all to follow. I know there are like a million videos out there, kaafi saari hain jo logon ne banayi hain, but I always say trust your teacher first, you know, ki whether the source, whether from which it's coming, it's right or not. I feel I'm in a position to give you this advice because I have been a board topper myself, and behind me you see some trophies for that purpose, which says outstanding scholar, school topper in 2014 commerce stream first. I don't know if you can see it, but that is right there. This is for 12th, this is for 10th, outstanding scholar, school topper, Ashokta first. Okay, so the purpose of this video is not to show off these trophies or mementos, because basically they are just trophies only, they mean nothing. They are like rewards for accomplishments, but to show you what's possible and you can do the same, because what I'm about to share is what I've followed through all my life, and they are, these trophies are like for 12 years, so I know what I'm doing, and that is what I want to share with you guys. Okay, so let's begin. Number one would be, my biggest tip would be that you have to sacrifice. There is no pain, no gain without no pain. All right, I am true believer for sacrifice, and this is not some bullshit like the movie Jab Tak Hai Jaan ki main Jesus se pray kar rahi hu, oh ye ho jaye ya wo ho jaye, main ye chhod dungi wo kar dungi, aisa kuch bhi nahi hai. Theek hai, the thing is, I need to deserve my success, I need to earn my success, my place in that momento that I have given up something. So the biggest thing which I gave up, what I gave up was watching all kinds of movies which I wanted to, because I just love movies, and I gave up my cell phone because I know how addictive it can be, social media addictive it can be, you know. So give up your cell phone. If you still haven't given up your cell phone, it's high time that you switch off, and I mean just switch it off. Not on do not disturb, not on checking it once in a day, no, like switch off, and I'll tell you why it's necessary. Because you need to be in your own bubble. You need to be in your own fucking bubble. You have to isolate yourself from the world. I don't know if you don't, I don't care if you don't study 24 hours in the day, all right? But you need to distract, you need to distance yourself from the world, from this virtual world where your friends are constantly nagging you, or your relatives are constantly nagging you with all the best or how much you have done. पता सबसे ज्यादा इरिटेटिंग चीज क्या होती है, जब लोग तुमसे पूछते रहे तेरा कितना हो गया. दैट इज द बिगेस्ट फकिंग वर्स्ट थिंग इट कैन हैपन टू यू, बिकॉज वो आपके माइंड के साथ खेलता है. अरे तूने ये कर लिया, अरे तूने वो कर लिया, तेरा इतना हो गया, हर एग्जाम से पहले. और ये आज का नहीं, हमेशा से चलते आए, हर कोई एक दूसरे से पूछता है ये कर लियो वो कर लियो. वो लोग एडवाइस बांट रहे होते हैं आपको जिन्होंने खुद कुछ नहीं किया होता, ठीक है. बट पॉइंट उसका ये नहीं है कि किसी से पूछना कि उसने कितना कर लिया, क्या हो जाएगा यार, तुमने थोड़ी कर लिया है, वो जो उसने कर लिया है कोई फर्क नहीं पड़ता. अपनी तैयारी पे कॉन्सेंट्रेट करो, ठीक है, पीरियड. अपनी तैयारी पे कॉन्सेंट्रेट करो, तुम्हें जितना आता है तुम उतना करके जाओ. जब दूसरों का सुनते ना, उसने ये कर लिया, हाय उसने वो भी कर लिया, तो घबराहट होती है, ठीक है, एंड फिर दिमाग खराब होता है, एंड फिर दिमाग सड़ता है. तो इसलिए अपने आप को बचाने के लिए बिल्कुल फोन बंद कर दो. यू नो, ऑल माई फ्रेंड्स यूज टू नो दैट आई विल स्विच ऑफ माई फोन, एंड आई यूज टू डू इट अ मंथ बिफोर, स्पेशली इन बोर्ड्स टाइम. वैसे मैं जनरली एग्जाम्स में कर देती हूँ, बट बोर्ड्स के पहले मैंने एक महीने पहले बंद कर दिया था, जस्ट टू डिस्टेंस माई सेल्फ. ये नहीं कि मैं 2400 घंटे पढ़ रही थी, बट द पॉइंट वॉज दैट आई हैड डिस्टेंस माई सेल्फ फ्रॉम द वर्ल्ड. आई नीडेड टू बी इन दैट माइंड सेट वेयर आई कैन गिव माई एग्जाम्स. घोड़ा नहीं होता, ब्लाइंडर्स आ रहे थे सीधा एक वो. तो तुम्हें अपना टारगेट बनाना है. तुम लोग काफी लोगों के प्री बोर्ड, सबके प्री बोर्ड भी हुए होंगे स्कूलों में, तो अपना टारगेट बनाओ. जिस सब्जेक्ट में जितने आए थे, यू हैव टू बीट योर ओन स्कोर. दिस इज ऑल्सो अनदर टिप विच आई फॉलोड फॉर माई सेल्फ. जैसे मेरे प्री बोर्ड में जितने भी नंबर आए थे जिन सब्जेक्ट्स में, आई रोट देम डाउन ऑन पीस ऑफ पोस्टेड और पेपर, एंड आई पुट देम राइट बिहाइंड द स्टडी टेबल. ऑलराइट, एंड आई वाज लाइक आई हैव टू बीट माई स्कोर बिकॉज आई वाज कम्पीटिंग अगेंस्ट माई सेल्फ. और क्या होते हैं एग्जाम्स यार, दे आर जस्ट टू मेक श्योर दैट हाउ मच यू नो, दैट्स इट. और कोई मतलब नहीं है, इट्स ऑल अबाउट हाउ मच मीनिंग यू अटैच टू थिंग्स. जिस चीज को जितना ज्यादा तवज्जो दोगे, वो उतनी आप पे हावी होगी, ठीक है. बेसिकली सिंपल सी बात है. आई नो करियर का सवाल है, आई नो लोगों ने बहुत बड़ी डील बनाई हुई है, बट तुम्हें अपने माइंड को कंट्रोल करना आना चाहिए.
जिसने अपना माइंड कंट्रोल किया उसने सब कुछ किया, ठीक है. पीपल यूज टू से टू मी ऑल द टाइम, हाउ डू यू स्कोर, बिकॉज आई एक्चुअली डिडंट यूज टू स्टडी. ऑल राइट, आई यूज टू यू नो प्ले, वॉच मूवीज, आई यूज टू स्लीप अ लॉट. पीपल वर एक्चुअली इन शॉक बिकॉज दिस इज अ थिंग, आई कंट्रोल्ड माई माइंड एंड आई सैक्रिफाइस्ड. सो यू नीड टू कंट्रोल योर माइंड एंड यू नीड टू सैक्रिफाइस. आई एक्चुअली रोट डाउन अ पीस ऑफ पेपर सो दैट आई डोंट फॉरगेट पॉइंट्स. ओके, सेकेंड इज द बिगेस्ट टिप, राइट योर आंसर्स इन पॉइंट्स फॉर लाइक स्पेशली 12th क्लास, जिनके थियोरिटिकल पेपर बचे हैं, अभी इकोनॉमिक्स भी बचा है, उसमें आधा काफ़ी थ्योरी आएगी, बिजनेस स्टडीज बचा है. यू हैव टू राइट डाउन योर आंसर्स इन पॉइंट्स, सिंपल एज दैट. पॉइंट्स में लिखने का मतलब हेडिंग है एंड बॉडी है. हेडिंग का आधा नंबर, बॉडी का आधा नंबर, ये सीधी सी बात है, ध्यान में डाल लो इसको. ये मुझे हमें बोर्ड के चेकर्स नहीं बताया, तो ऑफिशियल टीचर्स जो जाते थे, बिकॉज उनके पास टाइम नहीं यार पूरी पूरी आंसर शीट पढ़ने का, ये तो पता है ना, पैसे मिलते हैं उन्हें आंसर शीट चेक करने के लिए, उनका एक टारगेट होता है आंसर शीट चेक करने के लिए. सो दैट इज व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू राइट डाउन योर आंसर. दे लुक फॉर कीवर्ड्स, यू हैव टू राइट डाउन योर आंसर, स्पेशली इन बिजनेस स्टडीज यू हैव टू राइट डाउन योर आंसर इन पॉइंट्स, हेडिंग प्लस दी बॉडी. आई डोंट केयर, अब इस पर काफ़ी डिबेट हुई थी कि हेडिंग ब्लैक पेन में नहीं लिखना चाहिए या ब्लू में लिखना चाहिए. आई डोंट फकिंग केयर, राइट दी हेडिंग. ब्लैक में अगर तुम्हें अलाउड है ब्लैक में लिख लो, नहीं अलाउड है ब्लू में लिख लो, इसमें इतना बड़ा कोई हवा बनाने की जरूरत नहीं है, बट हेडिंग जरूर लिखो एंड बॉडी भी उसके साथ तो ऑब्वियसली लिखनी पड़ेगी, सिर्फ हेडिंग के तो आपको नंबर मिलेंगे नहीं. तो हेडिंग और बॉडी दोनों लिखो एंड यू आर सॉलिड, यू आर गोल्डन. अगर 3 marks का क्वेश्चन है, 3 points आप कैसे बन जाते हैं, या फिर 4th point भी लिख दो एक्स्ट्रा फॉर यू नो टीचर को खुश करने के लिए एंड मार्क्स, ग्रेस मार्क्स लेने के लिए. सो यार डू दैट. नेक्स्ट इज डू अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चंस. आई ऑलवेज ऑलवेज से जो हमें टीचर्स बोलते थे, एंड पासिंग इट ऑन टू यू, कोई क्वेश्चन मत छोड़ना. आई नो कई बार होता है क्वेश्चन नहीं आता, तो कुछ कोई क्वेश्चन में ऐसा फ्रेज हो गया, वर्ड हो गया, या कोई चैप्टर होगा उससे रिलेटेड तुम्हें जो आता है सब लिख डालो, ठीक है. क्योंकि क्वेश्चन नहीं छोड़ना, बोर्ड्स में क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के नंबर होते हैं, ये बात दिमाग में डाल लो, ठीक है. सो यू हैव टू अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चंस, ऑल राइट, ऑल द क्वेश्चंस. रिमेंबर दिस, ऑल द क्वेश्चंस, नो मैटर वॉट यू अटेंड ऑल द क्वेश्चन, अटेम्प्ट ऑल द क्वेश्चंस. एंड कई बार क्या होता है कि हिंदी इंग्लिश में लिखा होता है तो हम भूल जाते हैं कभी कभार क्वेश्चन अटेम्प्ट करना. ऐसा बहुत बच्चों के साथ हुआ है कि उनके क्वेश्चन छूट जाते हैं क्योंकि हिंदी इंग्लिश में लिखा होता है, तो यू आर लाइक ये तो मैंने कर लिया जबकि नहीं किया होता. सो मेक श्योर आफ्टर डूइंग अटेम्प्टिंग अ क्वेश्चन यू पुट अ स्मॉल टिक मार्क और चेक मार्क बिसाइड द क्वेश्चन नंबर सो दैट यू नो यू हैव अटेम्प्टेड इट. ऑलराइट, साइड बाय साइड. एंड बट आई यूज टू डू इट, मैं पीछे से क्वेश्चन पेपर शुरू करती थी क्योंकि मुझे पहले बड़े नंबर वाले करने पसंद थे बिकॉज आई वॉज एक्चुअली क्वाइट स्लो, ठीक है. मेरी राइटिंग राइटिंग में बात भी आते हैं, मेरी स्पीड काफ़ी स्लो रही है हमेशा से, लाइक हमेशा डॉट टाइम पे खत्म हुआ है, कई बार थोड़ा बहुत पेपर भी छूटा है. सो इसलिए आई ऑलवेज रिकमेंड कि जो लोग थोड़ा स्लो लिखते हैं, धीरे लिखते हैं मेरी तरह, वो पीछे से क्वेश्चन पेपर शुरू करें ताकि उनके मेन जो ज़्यादा वेटेज वाले क्वेश्चन हैं वो ना छूट जाएँ, क्योंकि हम लोग काफ़ी टाइम लगा देते थे थोड़े नंबर के क्वेश्चनों में. सो मेक श्योर कि जिन क्वेश्चन की ज़्यादा वेटेज है यू अटेम्प्ट देम फर्स्ट सो दैट यू डू नॉट लीव देम आउट. ऑलराइट, सो पीछे से शुरू कर लो बट डू इट इन वन फ्लो एंड ऑर्डर, ठीक है. एंड क्वेश्चन नंबर्स क्लियरली लिखना सो दैट द टीचर नोज कि कौन सा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हो. एंड हर क्वेश्चन खत्म होने के बाद 2 lines मार देना पेंसिल से सो दैट योर पेपर इज नीट, एंड फिर उसके 2 lines छोड़ने के बाद क्वेश्चन शुरू करना, ठीक है. मेक योर पेपर एज नीट एज पॉसिबल. ऑलराइट, टीचर का मूड बनाओ, उनका वैसे ही इतना दिमाग खराब होता है, इतनी शीट्स होती है, तुम और गंदगी मचाओ पेपर में, कट्टा पिट्टी कर रहे हो तो नहीं मजा आएगा यार उसे, वो नहीं देगा नंबर, नंबर तो उसके हाथ में है ना. तो आपको उसका मूड बनाना है, अच्छे से उसका मूड बनाओ, पेपर अपना सुंदर सुंदर लिख के आओ, ठीक है. मुझसे कुछ बच्चे कह देते हैं कि यार मेरी राइटिंग अच्छी नहीं है, यू नो माई राइटिंग इज वर्स्ट, पीपल यूज टू से टू मी, लिटरली अ फ्रेंड ऑफ माइन यूज टू से टू मी कि दैट वेन यू राइट ऐसा लग रहा है कीड़े फेंक दिया, ठीक है. तो मेरी राइटिंग बहुत लोगों ने बहुत क्रिटिसाइज किया, बहुत बुरा बुरा बोल रहा है. दर्शी को सफाई की राइटिंग बोल दी थी मेरी तारे जमीन पर भी, दैट योर लेटर्स आर डांसिंग. सो आई गेट दैट अ लॉट दैट माई राइटिंग इज बैड. वो इनफैक्ट मेरी क्लास 12th की टीचर ने बोलती थी कि बेटा आपको कुछ नहीं हो पाएगा क्योंकि आपकी राइटिंग बहुत गंदी है. बट आई स्टिल बिकेम अ बोर्ड टॉपर, इनफैक्ट नोएडा में बोर्ड टॉपर 2nd position. सो या कुछ भी हो सकता है, डू नॉट बी क्रिटिसाइज अगर कोई बोला आपकी राइटिंग खराब है.
कोई फर्क नहीं पड़ता, द की इज टू मेक द पेपर नीट. मुझे जो सबसे बड़ी टिप दी गई थी राइटिंग सुधारने के लिए वो ये थी कि जेल पेन से लिखो, क्योंकि जेल पेन से राइटिंग नीट आती है. तो अगर तुम्हें अलाउड है, तुम्हारी टीचर ने अदरवाइज कहा है, प्लीज राइट विद जेल पेन बिकॉज इट हेल्प्स अ लॉट विद द हैंड राइटिंग. मुझे नहीं लगता बोर्ड में जेल पेन की मना है अब, बट अगर मना किया गया कोई नहीं, बॉल से लिख लेना, बट प्लीज ट्राई टू राइट विद जेल पेन. एंड पानी वगैरह कोई नहीं फैलता, जो ऐसे कुछ बच्चों ने मुझे बोला था, ऐसा कुछ भी नहीं होता. जस्ट गो अहेड एंड राइट विद जेल पेन. ऑल राइट. एंड एक और चीज, डोंट इवन थिंक अबाउट चीटिंग ब्रो, डोंट इवन थिंक अबाउट चीटिंग. जैसे मैंने पहले ही बोला, क्योंकि अगर पकड़े गए तो बॉस बहुत हंगामा होगा. एंड आई नो कुछ बच्चे सोचते हैं बट बहुत ज़्यादा हंगामा होगा, तुम्हारा पेपर कैंसिल कर देंगे, तो क्यों फालतू के उस झमेले में पढ़ना है ना. अपना जाओ, जितना आता है करो, कोई फर्क नहीं पड़ता. ठीक है, घोड़े की तरह जाना, तुम सीधा बैठ जाना, कोई आसपास बुला रहा हो कुछ सुनाई नहीं देता. लिटरली बच्चे बुलाते हैं, तो प्लीज डू नॉट लिसन टू एनीथिंग, जस्ट सिट विद योर ब्लाइंडर्स एंड डू योर पेपर. ऑल राइट. एंड या जस्ट डू दैट. नेक्स्ट इज हाउ टू लर्न. तो अब स्पेशली जैसे थियोरेटिकल पेपर्स आ रहे हैं कॉमर्स वालों के, इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस स्टडीज, जिसमें बच्चे बोलते हैं कि हमसे याद नहीं हो रहा, या टेंथ वालों के आ रहा है SST, हमसे याद नहीं होता. तो बॉस याद करने का तरीका क्या है, याद तो करना पड़ेगा. सबसे रट्टे नहीं लगते, मुझसे रट्टे नहीं लगते थे, और अगर आपसे रट्टे लगते हैं बहुत अच्छी बात है, डू इट. बट अगर आपसे रट्टे नहीं लग रहे फिर क्या करें, दो तीन तरीके हैं. या तो आप लिख कर प्रैक्टिस कर लो, ठीक है, आई नो विच विल टेक अ लॉट ऑफ योर टाइम, बट और कोई तरीका नहीं, क्योंकि पेपर तो लिखना ही है. अब लिख के कैसे, कि जैसे मैंने पॉइंट्स का बताया था, पॉइंट्स तो तुम्हें एनीवे याद करने हैं और बनाने ही हैं, तो पॉइंट्स बना के लिख के याद कर लो एंड यू विल रिमेंबर इट. या घूम के, तेज बोल के, एनन्सिएट करके याद कर लो. सबका अपना अपना एक तरीका होता है, वैसे भी याद कर सकते हो. मैं काफ़ी बार, व्हाट आई यूज टू डू इज आई यूज टू रीड द थिंग थ्राइस, या 4-5 बार ही पढ़ लिया, जिससे दिमाग में पॉइंट्स बैठ जाए, ठीक है. एंड रिवीजन के टाइम अगर मौका मिले तो उसके बाद फिर से रिवाइज कर लो. जैसे 7-8 पॉइंट याद कर लिए, पता है 6 नंबर तक का ही क्वेश्चन आएगा, 5 नंबर तक का ही क्वेश्चन आएगा, सो यू कैन अटेम्प्ट. ठीक है, एक्स्ट्रा पॉइंट्स याद करना हमेशा बेनिफिशियल होता है. एक और बहुत अच्छी ट्रिक है, आई नो इट्स गोइंग टू साउंड बिजार, शायद कुछ लोग करते भी होंगे, बट इट एक्चुअली वर्क्स. जब भी मैं कोई चैप्टर खोलती थी, आई यूज टू गेट लाइक वेरी ओवरवेल्म्ड शुरू से स्टार्ट करने में, कि इतना बड़ा है, कैसे होगा, कैसे कंप्लीट होगा. तो व्हाट आई यूज टू डू इट, हमेशा पीछे से शुरू करो. दैट इज लाइक माई बिगेस्ट ट्रिक टू लर्न. पीछे से शुरू करो तो चीज ऑटोमेटिकली ब्रेन को लगता है कि खत्म होने वाला है. दिस इज एक्चुअली अ साइकोलॉजिकल फैक्ट. तो ब्रेन को ऐसा लगता है कि खत्म होने वाला है, तो योर स्पीड एक्टिव ऑटोमेटिकली इंक्रीजेस एंड यू आर एबल टू कंप्लीट द चैप्टर मच मोर यू नो स्पीडली. सो या अगर कोई चीज है जो तुम्हें शुरू करनी है, कोई चैप्टर है, पीछे से शुरुआत करो, पीछे से क्वेश्चन याद करो, एंड यू विल बी एबल टू डू इट much more speedily. So yeah, you can follow that as well. Fourth tip of mine would be make a timetable. Timetable is very important. ये नहीं सुपोर्ट के सोच रहे हो आज क्या करना है, नहीं, एक timetable बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. I know it's particularly tough to follow through a timetable, especially like I'll give my example, of course, और कौन है वीडियो में, मुझे मेरा ही देना पड़ेगा. But thing is कि timetable follow करना is very tough. ठीक है, एंड आई एम लाइक द बिगेस्ट इनएफिशिएंट पर्सन इन द फेस ऑफ अर्थ. आई एम नेवर एबल टू स्टिक ऑन टाइम. आई नो दैट इज नथिंग टू बी प्राउड ऑफ, बट दिस इज हु आई एम. आई एम अ ह्यूमन, आई एम नॉट फ्लॉलेस, आई एम एक्चुअली इम्परफेक्ट, अ लॉट ऑफ इम्परफेक्शंस, एंड दिस इज वन ऑफ देम. आई एम नॉट एबल टू स्टिक टू अ थिंग, बट देयर इज दिस थिंग, आई ऑलवेज डू ट्राई टू यू नो टू स्टिक टू थिंग्स, एंड दैट इज वाई मेक अ टाइम टेबल. And which is very important, and I recommend you to make a timetable. You know, write down all the things you want to do in that day, you want to accomplish. Main thing here is that you don't negotiate your goals. I don't care agar tumhara raat mein zyada dimag chalta hai ya subah tumhara zyada dimag chalta hai. Theek hai, mera to raat mein chalta tha. I am a nocturnal being. I used to wake up all night, and kai bar time pass kar liya, kai bar wahan kuch jaldi kar liya. But what I used to do is I don't negotiate my goals. अगर मुझे कोई चीज़ complete करनी है तो करनी है, and I make sure I complete maximum of it. अगर थोड़ा रह भी जाए कोई नहीं, कल continue कर लेंगे, but complete maximum of it. And you know where you are. And plus mind को भी तसल्ली मिलती है when you know कि कौन सी चीज़ कब करनी है, so you know you're covering all the shit which you're supposed to do. So yeah, do make a timetable. Next would be get enough sleep. I cannot stress this enough. लोगों को लगता है एग्जाम है तो भैया
शरीर की बैंड बजा दो, ऐसी तैसी कर दो, 3-3 घंटे सोएंगे काम मिल जाएगा. नहीं ब्रो, ये लैंग्वेज आ रही समझ में, दिमाग नहीं चलता. स्लीप जरूरी है, 6-8 आवर्स. मेरे को तो बहुत सोना पसंद है, वैसे भी आई एम श्योर आपको भी होगा. 8 घंटे नहीं तो 6 घंटे तो सोना ही है डेली. ओके, आई डोंट केयर इफ यू कट डाउन टाइम ऑन शावरिंग, बेदिंग, ईडिंग, प्लेइंग, वॉचिंग, वट एवर द शिट, बट यू नीड टू गेट स्लीप. You need to take your rest. Your body needs rest. Your brain needs rest. All right. Doosri cheez. I'll give you the biggest productivity hack I learned during a conference which I attended in USA. Okay. So listen carefully. Take a break after every 52 minutes. Scientifically proven. After 52 minutes, you have to take a break to increase your productivity. एक जगह स्टिल बैठ के गधे की तरह याद नहीं होती चीजें, ठीक है. 1 घंटे तक बैठे हैं बच्चों के दिमाग में कुछ नहीं जा रहा क्योंकि ब्रेन की पावर रिड्यूस होती रहती है. तो मैक्सिमम एट अ स्ट्रेच मेक श्योर दैट यू डू नॉट सिट मोर देन 52 मिनट्स. ऑल राइट, मतलब आफ्टर 50 मिनट्स या आफ्टर 1 आवर यू हैव टू गेट अप, टेक अ ब्रेक, घूम लो थोड़ा घर में आसपास या नीचे चले जाओ, थोड़ा गाने सुन लो, मस्ती कर लो, जो भी करना है करो, बट टेक अ ब्रेक आफ्टर 52 मिनट्स. ऑल राइट, नेक्स्ट वुड बी डोंट टेक सो मच प्रेशर, ठीक है. जितना याद हो सके करो. बोर्ड्स में स्पेशली हमारे ट्यूशन टीचर्स यूज टू से डू फर्स्ट वट इज नेसेसरी. ऑल राइट, अब क्योंकि टाइम इतना कम रह जाता है, 3-4 दिन होता है प्रिपरेशन में, तो ऑब्वियसली आप सब कुछ कवर नहीं कर सकते, उसका टाइम पहले होता है. अब क्या करना है हमें, सबसे पहले वी हैव टू कवर एवरीथिंग विच इज नेसेसरी, लाइक विच इज सुपर इंपॉर्टेंट, विच वी थिंक आर टीचर्स हैव मार्क डाउन विच आर वेरी इंपॉर्टेंट, सो वी कवर दैट फर्स्ट. Then we cover what's important. So first do what's necessary, then what's important. All right, and do not take stress. Just remember, at the end of the day, you're gonna come home, you're gonna come to your bed, and you're gonna sleep like a baby. That is what I always say. ठीक है, कितना भी अगला दिन stressful हो, कितना भी अगला दिन बड़ा दिन हो, end में आपको घर ही आना है और सोना है आराम से. ठीक है, so always look forward to that thing. Soothe your mind, soothe your body. It's up to you. All right, keep giving yourself a pep talk. All right, and you'll be fine. You'll be good. So okay. All right. So that's it for today's video. I hope these tips help you guys. I know these tips will help you guys if you follow them to the T. And if you have any questions for me, post down them in the comments below and I'll try to answer them in my next video or in the comments itself. And yeah, you guys take care of yourself, be strong, be safe, and I'll see you guys soon. Bye bye.